चीन के इलाके तिब्बत में शदीद जलजिले के बायस बड़े पैमाने पर तबाही हुई है, जिसके नतीजे में 53 अफराद हलाक और 62 जख्मी हुए, जबकि मुतअद्दिद इमारतें मुनहदिम हो गयी। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक जलजिले की शिद्दत 7.1 रिकॉर्ड की गई है, जबकि चीन के जलजिला नेटवर्क सेंटर ने शिद्दत 6.8 बताई। जलजिले का मरकज तिब्बत की टंगरी काउंटी था और गहराई 10 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। जलजिले के झटके नेपाल, भारत और चीन के दीगर हिस्सों में भी महसूस किए गए। जलजिला तिब्बत के दूसरे बड़े और मुकद्दस शहर शिगात्से के करीब आया, जिसकी वजह से शहर के गिरदोनवा में सबसे ज्यादा जानी और माली नुकसान हुआ है। चीन के सरकारी मीडिया के मुताबिक मुतासिरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी हैं, ताहम शदीद सर्दी और दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्तों की वजह से इमदाद पहुंचने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। भारतीय रियासत बिहार में जलजिले की शिद्दत 5.1 रिकॉर्ड की गई। जलजिला सुबह 6:40 पर आया, ताहम वहाँ किसी जानी या माली नुकसान की इत्तला नहीं मिली। नेपाल के काठमांडू में भी जलजिले के झटके महसूस किए गए, जिससे इमारतें लरज उठी। चीनी हुकाम ने जलजिले के बाद मुतअद्दिद आफ्टर शॉक्स रिपोर्ट किए हैं और इमदादी टीमों को मुतहरिक कर दिया गया है। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे और चीनी जलजिला नेटवर्क ने सूरत हाल पर नजर रखी हुई है। तिब्बत का इलाका फॉल्ट लाइन पर वाक़या है, जिसकी वजह से यहाँ जलजिले आम हैं। शिगात्से को बुद्ध मत के मुकद्दस शहरों में शुमार किया जाता है, जहाँ तारीखी इमारत को भी नुकसान पहुँचने का खदशा है।